हाँ बोलो। फोन दो अपना। हाँ। ये रखा फोन मैंने यहाँ पे, ठीक है। मैं तुम्हें फोन मिला रही हूँ। हाँ। बजेगी तुम्हारी घंटी, फोन की घंटी। हाँ। ये क्या था? हाँ। अब तुम्हें एयरप्लेन मोड पे नहीं डालना इस फोन को, म्यूट नहीं करना, सेटिंग नहीं करनी, कुछ नहीं करना। मैं फोन दोबारा मिला रही हूँ, रिंगटोन बजनी नहीं चाहिए। अगर तुमने चैलेंज कर दिया तो ये 1000 रुपए हुए तुम्हारे। कुछ कर सकते हो? ये देख मैं अपने हथियार लाया हूँ। नहीं आएगी यार। ये तो आ रही है। रुक जा, एक बार और रुक। करो करो। अभी रुक देख। देख दिखाओ क्या लाया हूँ। ये फॉइल पेपर। मिला। तैयार हो? हाँ। स्पीकर पे डाल दियो। आपके द्वारा डायल किया गया नंबर फिलहाल उपलब्ध नहीं है।